हेलो गाइस, आज हम बनाने वाले हैं 2 पैरट्स। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट किया जाए। हमें पहले लिखना है 2020 को लिखने के बाद हमें इस 2 को ऐसे करना है, इधर इस 2 को भी ऐसे ही करना है। उसके बाद हमें यहाँ पे इस टाइप से लाइन खींचना है। लाइन खींचने के बाद हमें यहाँ पे छोटा जैसा सर्कल देना है। उसके बाद हमें इसी टाइप से खींचना है। उसके बाद हमें इधर भी सर्कल देना है। उसके बाद हमें यहाँ पे ऐसे करना है। इधर साइड भी हमें ऐसे ही करना है। ऐसे करने के बाद हमें इस टाइप से करना है। इसके बाद हमें इधर भी यही करना है। इसके बाद हमें इसका आँख देना है। आँख देने के बाद हमें इस टाइप से करना है। इस टाइप से करने के बाद हमें इसे इस टाइप से करना है। इस टाइप से करने के बाद हमें इसे इस टाइप से करना है। इसके बाद इस टाइप से, इसके बाद इस टाइप से। इसके बाद हमें इधर भी वही स्टेप को दोहराना है, इधर भी वही करना है। ये लीजिए हमारे इसके बाद हमें इसे कलर करना है। तो गाइस, हमारा पैरट रेडी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस वीडियो में आप बहुत सारे कमेंट दें। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।